जल्दी से बताओ मैं कौन सी गाड़ी हूँ। जो सही बताएगा मैं उसे घुमाने ले जाऊंगा। अरे तुम तो ट्रैक्टर हो। अरे वाह, सही जवाब। तुम मेरे अंदर बैठ जाओ। तुम बताओ मैं कौन सी गाड़ी हूँ। अरे तुम तो मेरी पापा की उड़ने वाली गाड़ी हो। सही जवाब। तुम भी मेरे अंदर बैठ जाओ। अब तुम बताओ मैं कौन सी गाड़ी हूँ। अरे तुम तो एम्बुलेंस हो। गलत जवाब। जिस गंदे बच्चे को मेरा नाम ही नहीं पता मैं उसे नहीं लेकर जाऊंगा। मैं यहाँ से जाने वाली आखिरी गाड़ी हूँ। जल्दी से बताओ मैं कौन सी गाड़ी हूँ। अरे दोस्तों, कमेंट में इस गाड़ी का सही